ऑक्साइड्स ऑफ फॉस्फोरस। फॉस्फोरस ट्राइऑक्साइड इज द केमिकल कंपाउंड विद द मॉलिकुलर फॉर्मूला P4O6। तो फॉस्फोरस ट्राइऑक्साइड एक्चुअली यार वो P2O3 हूँ फॉस्फोरस ट्राइऑक्साइड। ये तरह हूँ एम्पिरिकल फॉर्मूलाटा P4O6 रो। बट जेहेतु P4O6 ଏଇ ପ୍ରକାରର ମଲିକୁଲାର ଫର୍ମୁଲାରେ ଇ କ'ଣ ଷ୍ଟେବିଲିଟି ଆର ଅଧିକ, ତେଣୁକରି ତ P2O3 ହିସାବରେ ନ ରହୁଣୁ ଇଏ P4O6 ଫସ୍ଫରସ୍ ଟ୍ରାଇଅକ୍ସାଇଡ୍ P4O6 ରହୁଛି, ଏଇଟା ତାର ଏମ୍ପେରିକାଲ ଫର୍ମୁଲାଟା ମନେ ରଖିଥିବ। ବଟ୍ ଆକୁ ପଢ଼ିବା ଆମେ P4O6କୁ ଫସ୍ଫରସ୍ ଟ୍ରାଇଅକ୍ସାଇଡ୍, ଲେଖିଲା ବେଳେ ମଧ୍ୟ P4O6 କା ଲେଖୁଥିବ। ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଫର୍ମାଲି ଦ ଆନହାଇଡ୍ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଫସ୍ଫରସ୍ ଏସିଡ୍ पी H3 PO3 रो एनहाइड्रस। बट कैनॉट बी ऑब्टेन्ड बाय द डीहाइड्रेशन ऑफ एसिड। बट एटा एसिड और डीहाइड्रेशन मिलिबो नहीं। तो देखिबा आम तो यहाँ ऑलरेडी प्रीवियस क्लास पढ़ी H3PO4 H3PO3 डिस्प्रोपोर्शन रिएक्शन देखा देखिले। तो ये एटी कौन प्लस थ्री ऑक्सीजन स्टेट अच्छी, ये प्लस फाइव माइनस थ्री का आसी यहाँ पढ़ी आम। बट फॉस्फोरस ट्राइऑक्साइड तो यार देखिए ये तार स्ट्रक्चर है ये स्ट्रक्चर इम्पोर्टेंट मे बी एग्जाम पड़े चान्स अच्छे तो जान था फॉस्फोरस ट्राइऑक्साइड स्ट्रक्चर केमी आसी P4O6 तो चार्टा फॉस्फोरस छटा ऑक्सीजन अच्छे केमती सजा होगी तो केमती टणा हो देखा। तो ये फॉस्फोरस ଫସ୍ଫରସ୍ ଏକ୍ଚୁଆଲି ଟେଟ୍ରାହାଇଡ୍ରାଲ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍, ଏ ତିନିଟା ଚାରିଟା ଫସ୍ଫର ଅଛି ତ ଟେଟ୍ରାହାଇଡ୍ରାଲ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍। ତ ଏଇଟା ଗୋଟେ କେଜ୍ ଟାଇପ୍ ହେଇକି ଅଛି, ବଟ୍ ଯଦି ଜେନେରାଲ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଏଇଟା ହେଉଛି ଟେଟ୍ରାହାଇଡ୍ରାଲ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍। ତ ଦେଖିବା ତ କେମିତି ଏଇଟା ତିଆରି ହେଇ ଦେଖ। ତ ଦେଖ ଏଇଟା ହେଉଛି ऑक्सीजन फॉस्फोरस फिर ऑक्सीजन देन फॉस्फोरस फॉस्फोरस एंड ऑक्सीजन। तो देखो कैंती तुम्हें पढ़ी थी वो बोट एंड चेयर स्ट्रक्चर ऑफ साइक्लोहेक्सेन। तो ये तार चेयर फॉर्म टा तो मन रखा। ତାପରେ ଦେଖ ତ ଫସ୍ଫରସ୍ ଆଉ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ଅଲ୍ଟରନେଟିଭ୍ ଅଛି, ତ ଏ ଫସ୍ଫରସ୍ ଉପରେ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ରହିବ, ଏ ଫସ୍ଫରସ୍ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ରହିବ ହେଲା। ତାପରେ ଏଇ ଯେ ଫସ୍ଫରସ୍ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ରହିବ, ତ ଏଇଠି ଫସ୍ଫରସ୍ଟା ଆସିବ କିନ୍ତୁ ଆଟାଚ୍ ହେବ। ତ ଏଇଟା ତା'ର ଫସ୍ଫରସ୍ P4O6 ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ଏଇଟା। ଗୋଟେ ଯେତେବେଳେ ଫସ୍ଫର ଟ୍ରାଇଅକ୍ସାଇଡ୍ ଲେଖିବା P2O3 ଏଇଟା ତାର ଏମ୍ପେରିକାଲ ଫର୍ମୁଲାଟା, ଗୋଟେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ହେଉଛି ଏମିତି ସବୁ ଲେଖିବା ଆମେ ପଢ଼ିବା ଫସ୍ଫରସ୍ ଟ୍ରାଇଅକ୍ସାଇଡ୍ ଲେଖିବା ଫସ୍ଫରସ୍ P4O6 ଲେଖିବା। ତ ଦେଖିବା ସିମିଲାର ଅକ୍ସାଇଡ୍ସ ଅଫ୍ ଫସ୍ଫରସ୍। ତ ଫସ୍ଫରସ୍ ସିମିଲାର ଅକ୍ସାଇଡ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଅଛି, तो ये तार नॉर्मल स्ट्रक्चर रे देखिबा। ए जो आम जानिछो एटा तार होची P4O7 जो ऑक्सीजन केत्र आछि छवा थिला गोटे एक्स्ट्रा आइगला। तो ये जो सिग्मा बॉन्डा बनला सर ए धीरे धीरे भितर जो डबल बॉन्ड बनिछे ओरे सिग्मा बॉन्ड आ गोटे पाई बॉन्ड सॉरी आ गोटे होची पाई बॉन्ड। तो देखिए तो गोटे गोटे फॉस्फोरस फॉस्फोरस पाखे तो डबल बॉन्ड रे ऑक्सीजन गोटे आड हो पाए कारण फॉस्फोरस पाखे कौन अच्छी डी ऑर्बिटल अच्छी सी आउ दुटा एक्स्ट्रा बॉन्ड तैयारी कर पार बा एक्स्ट्रा बॉन्ड बनई पार तेणुक दुटा लगला आउ गोटे ऑक्सीजन लगे यदि P4O8 हम P4O8 देख ये आउ गोटे लगला
ফসফরাস অক্সিজেন এতে ডবল বন্ড, যদি পি ফোর ও নাইন হব হলা ফার্স্ট সেকেন্ড তো থার্ডটা এইট লাগে দেখ আমি জানিছু এটা হচ্ছে আমার পি ফোর ও টেন ফসফরাস পেন্টক্সাইড যাকে আমি বর্তমান পড়িবা ফসফরাস পেন্টক্সাইড ভিতরে দেখ এটা তার হচ্ছে স্ট্রকচরটা ফসফরাস পেন্টক্সাইডর তো এতে গোটে তার অক্সাইড হয়ে পার বট আমি পড়ুছু মেইন দুইটা হ্যাঁ কিনা এগুলা হচ্ছে ইম্পর্টাট হল ফসফরাস পেন্টক্সাইড পি ফোর ও টেন আর হচ্ছে ফসফরাস ট্রাইঅক্সাইড ফসফর ট্রাইঅক্সাইড এই দুইটা আমি পড়ুছু কিনা এগুলা ইম্পর্টাট অক্সাইড গুড়া ফসফরাস পেন্টক্সাইড ফসফরাস পেন্টক্সাইড ইজ এ কেমিক্যাল কম্পাউন্ড উইথ মলিকুলার ফর্মুলা P4O10 with its common name derivatives and its empirical formula hoche P2O5 to dekho phosphorus enase pray to solid structure ta white again desyo to ira dekho tar hoche tom structure dali dei kahi dichi kemdi kon lagibo hla dekho yar bond length hoche phosphorus oxygen bitre hoche 160 picometer তো এটি তার লোন পেয়ে মধ্যে তুমি এটি পাইপার অপশন বা কেতরা আছে এটি দুই এটি আউ দুইটা রহব হ্যাঁ সেমতি যে দেখিবা লোন পেয়ে মধ্যে পাইপার এটি দেখো দিস হোয়াইট ক্রিস্টালাইন সলিড দিস হোয়াইট ক্রিস্টালাইন সলিড ইজ দ্য আনহাইড্রেট অফ ফসফরিক অ্যাসিড ইট ইজ এ পাওয়ারফুল হাইড্রেটিং এজেন্ট তো ডিহাইড্রেটিং এজেন্ট সরি ইট ইজ এ পাওয়ারফুল ডিহাইড্রেটিং এজেন্ট প্রায়ত অধিকাংশ আমি তুমি পড়িথিব এই যে অর্গানিক রিয়াকশন গুড়াকরে পি টু ও ফাইভ ফসফরাস পেন্টক্সাইড ফসফরাস পেন্টক্সাইড কু ডিহাইড্রেটিং এজেন্ট হিসাবে ইউজ করা যায় তো যদি দেখ এটা হচ্ছে প্রাইমারি এমাইড রে তুমি কম করিও ফসফরাস পেন্টক্সাইড দিয়ে দেলে ইয়ে দেখো এইটু যে আমার অক্সিজেন আর হাইড্রোজেন কু বাহার করেদেব বাহার করে দিয়ে আর সিএন বনাই দেব নাইট্রাল বনাই দেব তো ডিহাইড্রেটিং এজেন্ট ভিতরে আকু ইউজ করা যায় যে তুমি চাহিব কেমতি দেখো টানিবা আকু এমতি পি ফোর ও সিক্স টানিদেলে সেমতি টানি দেব এটি ফসফরাস দেন অক্সিজেন দেন ফসফরাস সরি টিকে আউ টানি দেওয়া দেব ফসফরাস অক্সিজেন ফসফরাস অক্সিজেন ফসফরাস দেন অক্সিজেন মিশেবা চেয়ার ফর্মটা টানি দেওয়া চেয়ার ফর্ম হয়ে গেল অক্সিজেন গুলো লাগিব ফসফর কনভার্ট করেদেব তো এটা হয়ে গেল আমার পি ফোর ওসি সেমতি বট যদি ফসফর ওসকে কম করতে আউ চারটা অক্সিজেন লাগুছি তো কোন ডবল বন্ড হয়ে লাগুছি দেখো ডবল বন্ড হয়ে লাগুছি ହେଲା ଏଇଟା ହେଉଛି ତାର ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର କାହାର ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ଫସ୍ଫରସ୍ ପେଣ୍ଟକ୍ସାଇଡ୍ ପି ଫୋର୍ ୱାର୍ ଟେନ୍ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ ଏନିଭର୍ ମେଷ୍ଟିକ୍ ଆଉ ନର୍ମାଲ୍ ମେଷ୍ଟିକ୍କୁ ଯେଉଁଠି କେବଳ ତାର ଏ ଯେ ରଫ୍ ସର୍ଫେସ୍ରେ ଘଷିଲେ ହିଁ ଜଳିବ ବଟ୍ ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ ଏନିଭର୍ ମେଷ୍ଟିକ୍ ଦେଖ ଟେବୁଲ୍ ଉପରେ ଘଷିଲେ ଜଳିଯିବ କାଚ ଗ୍ଲାସ୍ରେ ଘଷିଲେ ମଧ୍ୟ ଜଳିଯିବ ପ୍ରାୟତଃ ଏଗୁଡ଼ା ଫିଲ୍ମ ଗୁଡ଼ାରେ ୟୁଜ୍ କରାହେଉଛି ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ ଏନିଭର୍ ମେଷ୍ଟିକ୍ ଅଦର ନେମ୍ ଗୁଡ଼ାକ କ'ଣ ଯେ ଫସ୍ଫରସ୍ ଟ୍ରାଇସଲଫାଇଡ୍ ଫସ୍ଫରସ୍ ସେସ୍କ୍ୟୁ ସଲଫାଇଡ୍ ଫସ୍ଫରସ୍ ସଲଫାଇଡ୍ ତ ଏହାର ଜେନେରାଲି ଫର୍ମୁଲା ହେଉଛି P4S3 ଏଇ ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଦେଖିଲେ ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ ଏନିଭର୍ ମେଷ୍ଟିକ୍ ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ହେଉଛି ଫସ୍ଫରସ୍ ଗୋଟେ କମ୍ପାଉଣ୍ଡ
ଏଇଟା କ'ଣ ଫସ୍ଫରସ୍ ସଲଫାଇଡ଼ ଗୁଡ଼ାକ ଯେଉଁ P4S3 ଦେଖିଲେ ଆମେ ଏହା ଯେଉଁ ଟେଟ୍ରା ଫସ୍ଫରସ୍ ଟ୍ରାଇ ସଲଫାଇଡ଼ ହେଉଛି ଆମର ସେଇ ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ ଏନିଭିର୍ ମେଷ୍ଟିକ୍ର କମ୍ପୋଜିସନ୍ଟା। ତ ଦେଖିବା ଫସ୍ଫରସ୍ର ଏ ଯେଉଁ କମ୍ପାଉଣ୍ଡ ଗୁଡ଼ା ଭିତରୁ ଏ ଯେଉଁ ଫସ୍ଫରସ୍ ସଲଫାଇଡ଼ ଗୁଡ଼ାକ ଗୋଟେ କମ୍ପାଉଣ୍ଡ ମଧ୍ୟ ଦେଖିବା। ଏଇଟା ତ ପଡ଼ିଲା ଆମେ ଫସ୍ଫରସ୍ ଟ୍ରାଇ ସଲଫାଇଡ଼, ଏଇଟା ଦେଖିବା ଫସ୍ଫରସ୍ ପେଣ୍ଟା ସଲଫାଇଡ଼, ଏଇଟା ଦେଖିବା ଟେଟ୍ରା ଫସ୍ଫରସ୍ ଟେଟ୍ରା ସଲଫାଇଡ଼, ଏଇଟା ହେଉଛି P4S6। ଯେମିତି ଆମେ ଗୋଟେ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ଜାଣିଦେଲେ ସଲଫର ଗୁଡ଼ା ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଆଡ଼୍ କରିକି ଯେମିତି ଆସେ ଗୋଟେ ଫସ୍ଫରସ୍ରେ, ତ ଆଗରୁ ଯେମିତି କରୁଥିଲେ ତ ଏଇଟା ମଧ୍ୟ ସେମିତି। ତ ନର୍ମାଲ ଦେଖ ଆମେ କେମିତି ଟାଣିବା ଏଇ ଫସ୍ଫରସ୍ ଟେଟ୍ରା ଫସ୍ଫରସ୍ ଟ୍ରାଇ ସଲଫାଇଡ଼ ଗୋଟେ ଟାଣିଦେବ, ବାକି ତୁମେ ଟାଣିଦେବ, ଖାଲି ସଲଫର ଆଡ଼୍ କରିବା କଥା। ତ ଦେଖ ତ ଫସ୍ଫରସ୍ ଅଛି, ଫସ୍ଫରସ୍ ନାହିଁ, ଟ୍ରାଙ୍ଗୁଲାର ଫର୍ମୁଲା ଅଛି, ଆଉ ଫସ୍ଫରସ୍ ଏଇଟା ହେଉଛି ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ଟା, ଆଉ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଟେଟ୍ରା ଫସ୍ଫରସ୍ ଟ୍ରାଇ ସଲଫାଇଡ଼ ଇଫ୍ରେସି, ଯାହାକି ଆମର କେଉଁଠି ୟୁଜ୍ କରାଯାଏ ଏଇ ଯେଉଁ ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ ଏନିଭିର୍ ମେଷ୍ଟିକ୍ରେ ଆମେ ୟୁଜ୍ କରୁଛୁ। ଯଦି କ'ଣ କରିବ ସିମ୍ପଲ, ଯଦି କ'ଣ କରିବ ଯଦି ତୁମେ କ'ଣ କରିବ P4S4 ତିଆରି କରିବ, ତୁମେ କ'ଣ କରିବ କେଉଁ ହେଲେ ଗୋଟେ ଫସ୍ଫରସ୍ରେ ସଲଫର ଲଗାଇଦେବ ଏମିତି। ତ ଏମିତି ଧୀରେ ଧୀରେ କରିଗଲେ କ'ଣ ହେବ, ଗୋଟେ ଗୋଟେ ବଢ଼େଇ ଗଲେ ତୁମେ ଆଉ ଗୋଟେ ତିନିଟା ଏଇ ପ୍ଲେସ୍ରେ ଏଇ ପ୍ଲେସ୍ରେ ଏଇ ପ୍ଲେସ୍ରେ ସଲଫର ଲଗାଇ ପାରିବ। ତ ଏମିତି ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ଜାଣିବ ହେଲା, ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। କିଛି ମଲ୍ଟିପୁଲ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖ, ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ଏଇ ମଲ୍ଟିପୁଲ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ଟା ଆମର ପ୍ରାୟତଃ ନାଇଟ୍ରୋଜେନ୍ ଫ୍ୟାମିଲି ଆଉ ମେ ବି ଅଳ୍ପ କିଛି କିଛି ଆମ ଗ୍ରୁପ୍ 18ର ମଧ୍ୟ ଥାଇପାରେ। ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଙ୍ଗ ଡଜ୍ ନଟ୍ ଫର୍ମ ଏ ପେଣ୍ଟାକ୍ଲୋରାଇଡ଼, ପେଣ୍ଟାକ୍ଲୋରାଇଡ଼ କିଏ ଫର୍ମେସନ୍ କରିବ ନାହିଁ, ଫସ୍ଫରସ୍, ଆର୍ସେନିକ୍ ଆଉ ଷ୍ଟିବିଡ଼ିୟମ୍, ଏତିକି ସବୁ ଫର୍ମେସନ୍ କରିବ ବଟ୍ ନାଇଟ୍ରୋଜେନ୍ ଫର୍ମେସନ୍ କରିବ ନାହିଁ, ବିକଜ୍ ଆବସେନ୍ସ ଅଫ୍ ଡି ଅର୍ବିଟାଲ, ତା ପାଖରେ ଡି ଅର୍ବିଟାଲ ନାହିଁ, ତେଣୁକରି ସେ ପେଣ୍ଟାକ୍ଲୋରାଇଡ଼ ତିଆରି କରିବ ନାହିଁ, ଯେଉଁଥିରେ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଆମର ନାଇଟ୍ରୋଜେନ୍। ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଙ୍ଗ ଅନ୍ ହିଟିଂ ଡଜ୍ ନଟ୍ ଗିଭ୍ ନାଇଟ୍ରୋଜେନ୍ ଗ୍ୟାସ୍, ତ ଏମାନଙ୍କ ଭିତରୁ କେଉଁଟା ହିଟ୍ କଲେ ନାଇଟ୍ରୋଜେନ୍ ଗ୍ୟାସ୍ ଦେବ ନାହିଁ, ତ ସେଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଆମୋନିୟମ୍ ନାଇଟ୍ରେଟ୍। ଆମୋନିୟମ୍ ନାଇଟ୍ରେଟ୍କୁ ହିଟ୍ କଲେ କ'ଣ କରିବ, ଆମୋନିୟମ୍ ନାଇଟ୍ରେଟ୍କୁ ହିଟ୍ କଲେ ସେ କ'ଣ କରିବ ଦେଖ, ଇଟ୍ ଗିଭ୍ସ ନାଇଟ୍ରୋସ୍ ଅକ୍ସାଇଡ୍ ପ୍ଲସ୍ 2 ମଲିକ୍ୟୁଲ୍ସ ଅଫ୍ H2O ଦେଇଦେବ ହେଲା। ତ ଆମୋନିୟମ୍ ନାଇଟ୍ରେଟ୍ ଆକୁ ହିଟ୍ କଲେ କ'ଣ କରିବ, ଆମକୁ ନାଇଟ୍ରୋସ୍ ଅକ୍ସାଇଡ଼୍ ଦେବ, ନାଇଟ୍ରୋସ୍ ଅକ୍ସାଇଡ଼୍, ନାଇଟ୍ରୋସ୍ ଅକ୍ସାଇଡ଼୍ ଆଉ ୱାଟର୍ ଦେବ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ଶୁଣିଥିବ ଏ ଯେଉଁ ଲେବନନ୍ର, ଏ ଲେବନନ୍ ବୋଲି ଗୋଟେ କଣ୍ଟ୍ରି ଥିଲା, ତ ସେଠି ଏବେ ଗୋଟେ ନାଇଟ୍ରୋ ଆମୋନିୟମ୍ ନାଇଟ୍ରେଟ୍ ଗୁଡ଼ା ବ୍ଲାଷ୍ଟ ହେଇଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ହେଲା, ସେ ଲେବନନ୍ କଣ୍ଟ୍ରିର ଏତେ ବଡ଼ ଯେଉଁ ବ୍ଲାଷ୍ଟ ହେଇଛି, ତ ତା ରିଜନ୍ ହେଉଛି ଏଇ ଆମୋନିୟମ୍ ନାଇଟ୍ରେଟ୍, ଆମୋନିୟମ୍ ନାଇଟ୍ରେଟ୍ ଏ ବ୍ଲାଷ୍ଟ ହେବା ଲାଗି, ତ ସେଠି ଏତେ ବଡ଼ ଏକ୍ସପ୍ଲୋଜନ୍ଟେ ହେଇଛି, ମନେ ରଖିଥିବ ଏଇଟା, ଯେତେବେଳେ କି ଆମୋନିୟମ୍ ନାଇଟ୍ରେଟ୍ ହିଟ୍ କଲେ ଆମକୁ ନାଇଟ୍ରୋସ୍ ଅକ୍ସାଇଡ଼୍ ଆଉ ୱାଟର୍ ମିଳିବ, ବାକି ସବୁଗୁଡ଼ା ଯଦି ଆମେ ହିଟ୍ କରିବା ନାଇଟ୍ରୋଜେନ୍ ମିଳିଯିବ ଆମକୁ। ତ ଇଏ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଆମୋନିୟମ୍ ନାଇଟ୍ରେଟ୍। ଦ ଏଲିମେଣ୍ଟ ୱିଚ୍ ଫର୍ମସ୍ ଅକ୍ସାଇଡ଼୍ ଇନ୍ ଅଲ୍ ଅକ୍ସିଡେସନ୍ ଷ୍ଟେଟ୍ +1 to +5 ଯାଏଁ, ତାହେଲେ ଜାଣିଛୁ ନାଇଟ୍ରୋଜେନ୍ରେ ପଡ଼ୁଛି ଏଇଟା, ତମେ ଇଜିଲି କହିଦେଇପାର ନାଇଟ୍ରୋଜେନ୍ ବୋଲି, ଆଉ ଯେଉଁ ନାଇଟ୍ରୋଜେନ୍, ନାଇଟ୍ରୋଜେନ୍ ଏ +1 to +5 ଯାଏଁ ଅଲ୍ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ଷ୍ଟେଟ୍ ଏ ପଜେସ୍ କରିବ।
ଦେଖିବା ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଂ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଇଜ୍ କେପ୍ଟ ଇନ୍ ୱାଟର୍, କାହାକୁ ୱାଟର୍ କେପ୍ କରାହେଉଛି? ସୋଡ଼ିୟମ୍ ବୋଲି ଏଇଠି କହିଦେବ ନାହିଁ, ସୋଡ଼ିୟମ୍ ନାହିଁ ଏଇଠି, କାରଣ ସୋଡ଼ିୟମ୍କୁ କିରୋସିନରେ ବୁଡ଼େଇ ରଖାଯାଏ, ପାଣିରେ ନୁହେଁ, ପାଣିରେ ବୋଲ ସେ ବ୍ଲାଷ୍ଟ କରୁଛି। ତ ଏହାର ଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ହ୍ୱାଇଟ୍ ଫସ୍ଫରସ୍, କାହିଁକିନା ହ୍ୱାଇଟ୍ ଫସ୍ଫରସ୍କୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ, ହ୍ୱାଇଟ୍ ଫସ୍ଫରସ୍ଟା ଏଇରେ ଆସିଲେ ଜଳିଯିବ, ରିଆକ୍ଟ କରିଯିବ, ତେଣୁକରି ଏହାକୁ ପାଣିରେ ବୁଡ଼େଇ ରଖାଯାଏ। ସଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ହ୍ୱାଇଟ୍ ଫସ୍ଫରସ୍, ଏ ଅପ୍ସନ୍ ନମ୍ବର୍ ଏ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖିବା, ଫର୍ H3PO3 ଆଣ୍ଡ H3PO4 ଦ କରେକ୍ଟ ଚଏସ୍ ଇଜ୍, ଏମାନେ ତ କରେକ୍ଟ ଚଏସ୍ କେଉଁଟା? H3PO3 ଇଜ୍ ଏ ଡାଇବେସିକ୍ ଆଣ୍ଡ ରେଡ୍ୟୁସିଂ, ତ ବି କ'ଣ ଖାଇଛି? H3PO4 ଇଜ୍ ଡାଇବେସିକ୍ ଆଣ୍ଡ ନନ୍ ରେଡ୍ୟୁସିଂ, H3PO4 ଇଜ୍ ଟ୍ରାଇବେସିକ୍ ଆଣ୍ଡ ରେଡ୍ୟୁସିଂ, H3PO4 ଇଜ୍ ଟ୍ରାଇବେସିଂ ଆଣ୍ଡ ନନ୍ ରେଡ୍ୟୁସିଂ। ଏମାନଙ୍କ ସଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଆମର ଏ, ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ସଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍। କେମିତି ଦେଖିବା, ତ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ H3PO4ର ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ଟା ପଢ଼ିଥିଲେ, ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ହେଉଛି ଏଇଟା, ଅଛି ଦେଖ H3 ଡାଇବେସିକ, ଡାଇବେସିକ ମାନେ କ'ଣ ଯେ ଇଏ କ'ଣ କରିପାରିବ, ଯେଉଁଠି OH ବଣ୍ଡ ଲାଗିଛି ସେଠୁ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ବାହାରିବ, H+ ଆଇନ୍ ବାହାରିବ, ତା ମାନେ ଦୁଇଟା ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଦେଇପାରିବ ଡାଇବେସିକ, ଆଉ PH ବଣ୍ଡ ଥିଲେ ରେଡ୍ୟୁସିଂ, ତ PH ବଣ୍ଡ ଅଛି ହେଲା, ତେଣୁକରି ଏଇଟା ରେଡ୍ୟୁସିଂ ହେବ। ବଟ H3PO4ରେ ଟ୍ରାଇବେସିକ ହେଲା, ଟ୍ରାଇବେସିକ ହେବ ନାହିଁ, ତେମାନେ କୌଣସି ହେବ ନାହିଁ, ବାସ୍ ଠିକ୍ ହେବ କେଉଁଟା, ଏଇଟା ଆମର ଠିକ୍ ହେବ। ତେବେ ଦେଖିବା, ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଂ ଇଜ୍ ଦ ଇନକ୍ରିଜିଂ ଅର୍ଡ଼ର ଅଫ୍ ଏନ୍ଥାଲ୍ପି ଅଫ୍ ଭେପୋରାଇଜେସନ୍, ତ ଏନ୍ଥାଲ୍ପି ଅଫ୍ ଭେପୋରାଇଜେସନ୍ର ଇନକ୍ରିଜ୍ ଅର୍ଡ଼ର ଲେଖ। ତ ଦେଖିବା, ତ ଏମାନଙ୍କ ଭିତରୁ ତ NH3 ଅଛି, ଦେନ୍ PH3, ଦେନ୍ AsH3 ହେଲା। ସେତି ଆମେ ଜାଣିଛୁ ଏମାନଙ୍କ ଭିତରୁ ତ ସବୁଠୁ ନାଇଟ୍ରୋଜେନ୍ର ଟିକେ ଏନ୍ଥାଲ୍ପି ଭେପରାଇସନ୍ ଅଧିକ ହେବ, କାହିଁକି ନା ଏନ୍ଥାଲ୍ପି ଭେପରାଇସନ୍ ଅଧିକ ହେବ, କାହିଁକି ନା ଇଏ ଇଜିଲି ଭେପରାଇଜ୍ ହେବ ନାହିଁ, କାହିଁକିନା ଏମାନଙ୍କ ଭିତରେ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ବଣ୍ଡ ଅଛି, ଏମାନଙ୍କ ପାଖରେ ୱିକ୍ ଭେଣ୍ଡୋଗାଲ୍ ଫୋର୍ସ ଅଛି, ବଟ୍ ୟା ପାଖରେ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ବଣ୍ଡିଂ ଅଛି, ତ ୟାକୁ ଭେପରାଇଜ୍ କରିବାଟା ଟିକେ କଷ୍ଟ ହେବ, ତ ଲେଟ୍ ହେବ, ତା ଏନ୍ଥାଲ୍ପି ଭେପରାଇସନ୍ ୟାର ଅଧିକ। ତ ଦେଖିବା, ତ ଯଦି ଇନକ୍ରିଜ୍ ଅର୍ଡ଼ର ଦେଖିବା ସବୁଠୁ କମ୍ କାହାର ହେବ ୟାର, ତ ଆର୍ସେନିକ ଆଗେ ଥିବ, ଆର୍ସେନିକ PH3 ଦେନ୍ ଏଇଟା, ଏଇଟା ହେବ ଆମର ସଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍। ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ POP ବଣ୍ଡ ଇନ୍ ଦ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ଅଫ୍ ଫସ୍ଫରସ୍ ପେଣ୍ଟକ୍ସାଇଡ୍ ଆଣ୍ଡ ଫସ୍ଫରସ୍ ଟ୍ରାଏକ୍ସାଇଡ୍ ଆର୍ ରେସ୍ପେକ୍ଟିଭଲି, ତ ଫସ୍ଫରସ୍ ଟ୍ରାଏକ୍ସାଇଡ୍ ଆଉ ଫସ୍ଫରସ୍ ପେଣ୍ଟକ୍ସାଇଡ଼୍ରେ ଫସ୍ଫରସ୍ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ଫସ୍ଫରସ୍ ଏ ବଣ୍ଡ କେତେଟା, POP ବଣ୍ଡ କେତେଟା ଅଛି, ତ କାଉଣ୍ଟ କରିବା ଦେଖ, ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଫସ୍ଫରସ୍ ଟ୍ରାଏକ୍ସାଇଡ଼୍, ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଫସ୍ଫରସ୍ ପେଣ୍ଟକ୍ସାଇଡ଼। ତ ଦେଖିବା ଟ୍ରାଇଅକ୍ସାଇଡ଼୍ରେ ଫସ୍ଫରସ୍ ଟ୍ରାଏକ୍ସାଇଡ଼୍, ଦେଖିବା POP ବଣ୍ଡ ଗୋଟେ ଅଛି, ଏଇଟା ଗୋଟେ 1, 2, 3, 4, 5, 6 ଛଅଟା ଅଛି ଏଠି, ଏଇଠି କାଉଣ୍ଟ କରିବା POP ବଣ୍ଡ, ଏଇଠି ଗୋଟେ ଅଛି 1, 2, 3, 4, 5, 6 ଏଇଠି ବି 6 ଅଛି, ତାର ଅର୍ଥ ହେଉଛି କେଉଁ ନମ୍ବରଟା ଠିକ୍ ହେବ, 1 ନମ୍ବରଟା, ଏ ଅପ୍ସନ୍ ନମ୍ବର ଏ କରେକ୍ଟ। ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଂ ଇଜ୍ ନଟ୍ ହାଇଡ୍ରୋଲାଇଜ୍ଡ, ଏମାନଙ୍କ ଭିତରେ କେଉଁଟା ହାଇଡ୍ରୋଲାଇଜ୍ ହେବ ନାହିଁ, ତ ଆର୍ସେନିକ କ୍ଲୋରିନ୍ ପାଖରେ ଡିଅର୍ବିଟାଲ୍ ଅଛି, ଫସ୍ଫରସ୍ ପାଖରେ ଡିଅର୍ବିଟାଲ୍ ଅଛି, ଆଉ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଷ୍ଟିବିଡ଼ିୟମ୍ ପାଖରେ ମଧ୍ୟ ଡିଅର୍ବିଟାଲ୍ ଅଛି, କ୍ଲୋରିନ୍ ପାଖରେ ଡିଅର୍ବିଟାଲ୍ ଅଛି, ବଟ୍ ଆମେ ଜାଣିଛୁ NF3ରେ ତ ନାଇଟ୍ରୋଜେନ୍ ପାଖରେ ଡିଅର୍ବିଟାଲ୍ ନାହିଁ, ଏ ଫସ୍ଫରସ୍ ପାଖରେ ମଧ୍ୟ ଡିଅର୍ବିଟାଲ୍ ନାହିଁ, ତା ମାନେ ୱାଟର୍ ଯେ ୱାଟର୍ ଅଛି
तो ऑक्सीजन पाखे दुटा लॉन्ग पेयर अच्छी ते लॉन्ग पेयर किए रिसीव कर नहीं कौट रखीदेवे तेनालीराम डी ऑर्बिटल ना एम टी डी ऑर्बिटल ना तो रखिपर ना तो मैंने वाटर सहित रिएक्ट करें ना कहीं ये जो ऑक्सीजन पाखे जो लॉन्ग पेयर अच्छे क्या ट्रांसफर कर जगह ना तेणुक एनएफ थ्री हम ना तो एनएफ थ्री नॉट हाइड्रोलाइज्ड ये हाइड्रोलाइज हम ना तो ये देखा तो यहाँ गोटे बोर्ड एग्जाम पड़ा यूपी बोर्ड एग्जाम मन रख द वैल्यूज ऑफ ऑक्सीजन नंबर ऑफ सल्फर ते मैंने इतने कह रहा तो इतने सल्फर ऑक्सीजन स्टेट के एन एस टू एफ टू रे के एच टू एस रे सल्फर के तो देखिए ये तो जीरो एल एम डी स्टेट जीरो तो एच टू एस रे कौन हम आम ये प्लस टू ये माइनस टू आस भी ये बाहर करा दरकार ना ये बाहर करा दरकार ना ये बाहर करा दरकार ना ये बाहर करवा जब आम एक्स नहीं जावा तो ये टू एक्स हो जानते फ्लोरीन रो माइनस वन दुटा अच्छी टू इज इक्वल टू जीरो तो एक्स बाहर कले ये सबसे पड़े प्लस हो टू कले इज इक्वल टू प्लस वन आस मैंने प्लस वन तो जीरो प्लस वन माइनस टू आंसर टा हाँ यहाँ विच ऑफ द फॉलोइंग गैस इज फिल्ड इन टायर्स ऑफ एरोप्लेन एरोप्लेन टायर्स से को गैस फिल करा जाए ना आर्गन ना नाइट्रोजन ना हीलियम ना हाइड्रोजन हाइड्रोजन तो केवे भी यूज करा जीवन ना टायर कहीं ये हाइड्रोजन गैसटा कंबस्टेबल हीलियम गैसटा पॉसिबल आउ नाइट्रोजन गैसटा देख नाइट्रोजन गैसटा प्रायत तो यूज हो कहीं यहाँ इनकम्बस्टेबल आउ इजिली एवेलेबल होटा इजिली मिल पार आम डिफरेंट रिएक्शन रो तो प्रायत तो एरोप्लेन रो ये टायर्स गुड़ा नाइट्रोजन गैस यूज करा खाली एरोप्लेन टायर ना आजिकल बाइक टायर गुड़ा यूज करा कहीं नाइट्रोजन यदि नॉर्मल एयर ठार नाइट्रोजन गैस यूज कले प्रॉब्लम कौन हम प्रॉब्लम तो ना बेनिफिट्स कौन हम ये जल्दी इनफ्लेमेब माने एक्सपांड हम ना तो हीट ये गरम हेले सांगे सांगे ये एक्सपांड हम ना एयर एक्सपांड टी कम हम बट जदि नॉर्मल एयर यूज करवा मे भी से गरम टी एक्सपांड कर ये एत शीघ्र एक्सपांड हम ना माने कम टेम्परेचर रे तो देखिबा तो नंबर ऑफ लोन पेयर्स ऑफ जेनन आटम्स इन एक्सीएफ टू एक्सीएफ फोर एक्सीएफ सिक्स एंड एक्सजीओ फोर जेनन ऑक्साइड रे तो लोन पेयर कोड के अच्छी कौन करवा स्ट्रक्चर टाणले तो तुम देखी दे पार स्ट्रक्चर न टाणी पार देख जेहेतु जेनन रे जेनन जेहेतु फुलफिलिंग अच्छी यार आउटर मर्सेल आठटा इलेक्ट्रोन अच्छी ऑक्टेट फिल कर तो ये देख तो ये जो आठटा आउटर मर्सेल आठटा इलेक्ट्रोन थी तो दुईटा फ्लोरीन सहित तो यूज करदे मैंने छटा बढ़ला तो लोन पेयर के तीनटा रदि ये देखा तो चार्टा बंड तैयारी करदे मैंने चार्टा इलेक्ट्रोन यूज कर चार्टा इलेक्ट्रोन रहा मैंने लोन पेयर के दुईटा रहा तो ये छटा कर गोटे इलेक्ट्रोन रोटे लोन पेयर रहा दुटा इलेक्ट्रोन ये यहाँ पाखे आठटा इलेक्ट्रोन आउटर मर्सेल था ऑक्सीजन सहित आठटा यूज करदे बंडिंग करके जीरो रही कह थ्री टू वन जीरो ऑप्शन नंबर वन ए देखिए फिल इन द ब्लैंक्स किसी नाइट्रोजन डज नॉट फॉर्म पेंटाहैलाइड एज इट डज नॉट हैव डैश डी ऑर्बिटल तो आंसर कौन लिखा आम आंसर लिखा डी ऑर्बिटल डी ऑर्बिटल्स ऑर्बिटल्स नेक्स्ट ला एक नंबर आंसर लिखियो डी ऑर्बिटल डी ऑर्बिटल सेकंड कंसेंट्रेटेड HNO3 ऑन डिहाइड्रेशन विथ फास्फोरस पेंटोक्साइड गिव्स तो ये कौन करिवो तो रिएक्ट कल कौन मिल आमको N2O5 मिल जाव नाइट्रोजन पेंटोक्साइड मिल जाव
एक्वारेजिया इज ए मिक्सचर ऑफ कंसेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड, कंसेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड प्लस HCl ला, सेटा भी कौन जे 1:3 रेशियो वन एस टू थ्री रेसीो रे एटा वन पार्ट वन पार्ट ये थ्री पार्ट मन रख तो वन एस टू थ्री रेसीो जब आम HNO3 और HCl को जब मिक्स करवा तेज आम एक्वारेजिया पाइबा देखा इन गैसियो स्टेट नाइट्रिक ऑक्साइड NO NO is paramagnetic in nature. Now, while in the liquid or solid state, it is diamagnetic in nature. এটা হচ্ছে আনসার. The formula of acetic nitrogen hydride. Acetic nitrogen hydride is this. The formula of acetic nitrogen hydride. Nitrogen ro hydride. N3S. Eta hocche amaro nitrogen hydride. The nitric acid contained DAS is called fuming nitric acid. The nitric acid containing what? Oxides of nitrogen is called fuming nitric acid. And पढ़ी जो yellow is color nitric acid आसला actually nitric नाइट्रिक एसिड टा होची कौन कलरलेस टा बट येलो कलर आसले कौन जे ताहे ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन अच्छी कौन अच्छी ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन थी बारु ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन थी बारु ताको फ्यूमिंग नाइट्रिक एसिड को आ जाओ जे The product of oxidation of phosphorus acid by hot concentrated sulfuric acid are DAS and DAS. तो कौन हम देखो? The product गुड़ा का हवा कौन? हमें reaction डा देखी दबा. तो reaction डा हवा हमारो H3PO3 phosphorus acid हमारो. H3PO3 plus concentrated sulfuric acid H2SO4 जो दें मेरी ऐड करें भाई हिट करें बा तो कौन मिले बो आम को H3PO4 मिले जी बो फिर plus sulfur dioxide मिले जी बो plus H2O मिले जी बो water मिले जी बो तो आंसर कौन हम तर आंसर लगे दब तीन टाइम मिलूँ तीन टाइम प्रोडक्ट लेख कौटा दीटा ना तीन टाइम लिखी दियो तो H3PO4 कम SO2 एंड लिखी दबो है कमा कमा दिए लिखी दबो कमा एंड कर लिखी दबो इटे है H3PO4 SO2 एंड H2O कर लिखी दबो The molecule of PCl5 in solid state is DAS in nature, consisting tetrahedral DAS cation and DAS anion. तो PCl5 टा आमे पढ़ी थी ले आयनिक थी ला तो आयन है ही थी ला तो एगर नंबर पे देखियो आमे The molecule of PCl5 in solid state is ionic in nature.
आयोनिक नेचर आ तार टेट्राहेड्रल टा कौन थिला केटायन केटायन के थिला जे PCl4 प्लस थिला आ ऑक्टाहेड्रल एनायन थिला ऑक्टाहेड्रल एनायन होउछे PCl6 माइनस एति लिखि देबो देन डैश इज ऑब्टेंड व्हेन येलो फास्फोरस इज हीटेड विथ एन एक्व सल्यूशन अफ एन ए ओएच इन इनेट एटमोस्फियर येलो फास्फोरस मान कि कन्फ्यूज हाँ ना यो आम ह्वैट फास्फोरस का येलोइश कलर देखा तो देन 12 नंबर कौन मिल आमको ह्वैट फास्फोरस जो एन ए ओएच सहित रिएक्ट कर इनेट एटमोस्फियर में कौन मिल आमको फॉस्फाइन मिल जाव पी एच थ्री इज अव फॉस्फाइन नेक्स्ट 13 नंबर देखिए डैश एंड डैश आर न्यूट्रल ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन तो 13 नंबर हो डैश एंड डैश आर द न्यूट्रल ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन तो सीटा हो नाइट्रोस ऑक्साइड N2O एंड नाइट्रिक ऑक्साइड एगुटा हूँ आमर न्यूट्रल ऑक्साइड्स ऑफ हाउ डू यू अकाउंट फॉर द रिड्यूसिंग बिहेवियर ऑफ H3PO2 हाइपोफॉस्फोरस एसिड ऑन द बेसिस ऑफ इट्स स्ट्रक्चर तो आंसर देखिबा तो रोज आंसर इन H3PO2 द टू हाइड्रोजन एटम्स आर बॉन्डेड डायरेक्टली टू फॉस्फोरस एटम इन व्हिच इंपार्ट रिड्यूसिंग कैरेक्टर टू द एसिड तो आम पढ़े तो स्ट्रक्चर टा किम थिला फॉस्फोरस द डायरेक्ट दुटा हाइड्रोजन कनेक्ट अच्छी तो एम थिला आम जान जो पीएच बॉन्ड बा हाइड्रोजन जब फॉस्फोरस डायरेक्ट कनेक्ट अच्छे तार रेडिएशन पावर से अधिक रेडिएशन कैरेक्टर से अधिक रो दुईटा देख ये गोटे ये गोटे दुईटा अच्छी दुईटा थी लगे पीएच बॉन्ड तो यार रेडिएशन पावर अधिक तो यहाँ लिखाई इन H3PO2 द टू हाइड्रोजन एटम्स आर बॉन्डेड डायरेक्टली टू फॉस्फोरस ये देख डायरेक्टली बॉन्डेड है व्हिच इंपार्ट द रेड्यूसिंग कैरेक्टर टू द एसिड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इन व्हाट वे कैन इट प्रूव्ड दैट फॉस्फाइन इज बेसिक इन नेचर फॉस्फाइन इज बेसिक इन नेचर देखिए बेसिक क्यों देख फॉस्फाइन तो फर्स्ट स्टार्टिंग रे जदि हम देखिबा लोन पेयर हाइड्रोजन हाइड्रोजन फिर हाइड्रोजन पी एच थ्री तो एम पिरामिडल स्ट्रक्चर टाइटा तो लोन पेयर अच्छे जदि लोन पेयर दे पार ताने बेसिक नेचर आसब अकॉर्डिंग टू लुईस देख पी एच थ्री रिएक्ट्स विथ एसिड लाइक हाइड्रोजन आयोडाइड टू फॉर्म पी एच फॉर आई विच शोज दैट इट इज बेसिक नेचर माने ये कौन कर हाइड्रोजन आयोडाइड गोटे एसीड रिएक्ट कर गोटे सल्ट दौर फॉस्फोरस हाइड्रोजन आयोडाइड तो यहाँ गोटे सल्टा ड्यू टू द लोन पेयर ऑन द फॉस्फोरस आटम पी एच थ्री एक्टिंग एज ए लुईस बेस इन द एबव रिएक्शन कहीं ये लोन पेयर दौर लोन पेयर अच्छी ए लोन पेयर या दौकी कौन कर रिएक्ट कर रिएक्ट कले कौन गोटे सल्ट तैयारी कर सल्ट तैयारी कर तेणुक पी एच थ्री बेसिक नेचर अच्छे कहीं लोन पर दे पार व्हाई एनओ टू डाइमेरेजेस तो एनओ टू कहीं डाइमेरेजेस आम पढ़ी नाइट्रोजन ऑक्साइड गुड़ा आगे तो नाइट्रोजन तो नाइट्रोजन तर हाइब्रिड स्ट्रक्चर यहाँ देखिए गोटे कौन हो गोटे अनपेड इलेक्ट्रोन रही जा
तो अनपेड इलेक्ट्रॉन बा को एनओ टू से एनओ टू गोटे हूँ ऑड इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज एनओ टू गोटे हूँ ऑड इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज गोटे अनपेड इलेक्ट्रॉन रही जाए आप पाखे जीतु ये ऑड इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज एटा हाइली रिएक्टिव तेणुक यदि रिएक्टिव है अनस्टेबल हो यदि अनस्टेबल तेणुक यार स्टेबिलिटी डायमेराइज हे एन टू ओ फोर हम ये तुमको देखी केमती ये कर तो नाइट्रोजन नाइट्रोजन बंड आसो हाइब्रिड स्ट्रक्चरटा ये प्रकार आम देखी तेम डायमेराइज है एन टू ओ फोर हो एन टू ओ फोर तो ये नाइट्रोजन डाइऑक्साइड ए फोर तैयारी होमेराइज हो तो ये स्टेबिलिटी यार अधिक रोच व्हाई डज एनओ टू डायमेराइजेस आंसर इज एनओ टू कंटेन्स ऑड नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स इट बिहेव्स एज ए टिपिकल ऑड मॉलिक्यूल ऑन डायमेराइजेशन इट कन्वर्टेड टू स्टेबल एन टू ओ फोर मॉलिक्यूल विच इवन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स व्हाई PCl3 फ्यूम्स इन मॉइस्चर तो कहीं PCl3 मॉइस्चर सहित रिएक्ट कले वाटर सहित रिएक्ट कले फ्यूम्स बाहर तो देखो PCl3 हाइड्रोलाइसिस इन प्रेजेंस ऑफ मॉइस्चर गिविंग फ्यूम्स ऑफ HCl जो फ्यूम बाहर से HCl PCl3 रिएक्ट विथ वाटर गिव्स फॉस्फोरस एसिड एंड हाइड्रोक्लोरिक एसिड ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड का फ्यूम से बाहर नेक्स्ट क्वेश्चन द नाइट्रोजन एक्जिबिट प्लस 5 ऑक्सीडेशन स्टेट इट डज नॉट फॉर्म पेंटाहैलाइड गिव रीजन ये प्लस 5 ऑक्सीजन स्टेट रोजे बट ये पेंटाहैलाइड बनाऊ ना कहीं पेंटाहैलाइड बनवाई ता पाखे डी ऑर्बिटल का नहीं ये तो डी ऑर्बिटल नहीं तेणुक कौन कर पेंटाहैलाइड बनाऊ ना नाइट्रोजन विथ एन इज इक्वल टू टू यार दुईटा प्रिंसिपल सेल अच्छे हेज एस एंड पी ऑर्बिटल्स ओनली इट डज नॉट हैव डी ऑर्बिटल्स तो नाइट्रोजन 7 1s2 2s2 2p3 ता माने यार तो एटा होची प्रिंसिपल सर एन इज इक्वल टू 1 एटा एटा एन इज इक्वल टू 2 तो डी ऑर्बिटल नहीं जेतु डी ऑर्बिटल नहीं तो ये पेंटाहैलाइड बनोने नाइट्रोजन विथ एन इज इक्वल टू हैज एस एंड पी ऑर्बिटल्स इट डज नॉट हैव डी ऑर्बिटल्स टू एक्सपैंड इट्स वैलेंस बियॉन्ड 4 माने ये 4 ठो अधिक यार वैलेंसी ये जो बॉन्ड फॉर्मेशन टा तो अधिक कर पारे ना 4 बॉन्ड ही मैक्सिमम कर पार दैट इज व्हाई इट डज नॉट फॉर्म पेंटाहैलाइड नेक्स्ट क्वेश्चन व्हाई डज Na3 एक्ट एज ए लुइस बेस सिंपल रीजन तो Na3 पाखे कौन अच्छी लोन पेयर अच्छी ये जो लोन पेयर को ये इजिली डोनेट कर तेणुक ये कौन हो लुइस बेस हो पार नाइट्रोजन आटम इन Na3 हेज 1 लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स व्हिच इज अवेलेबल फॉर डोनेशन माने ये लोन पेयरटा ये डोनेट कर पार टू द लोन पेयर डेफिशिएंट मॉलिक्यूल जो मॉलिक्यूल गुड़ाक लोन पेयर डेफिशिएंट बा जहाँ पाखे अभाव अच्छे से मानक ये दे पार देयरफॉर इट एक्ट्स एज ए लुइस बेस नेक्स्ट क्वेश्चन आर ऑल द 5 बॉन्ड्स इन PCl5 मॉलिक्यूल्स इक्विवेलेंट जस्टिफाई योर आंसर अर्थ हो कि PCl5 जो जी PCl बॉन्ड अच्छी फॉस्फोरस क्लोरीन बॉन्ड अच्छी सब गुड़ा इक्विवेलेंट के इक्विवेलेंट मान कौन सब गुड़ा समान प्रॉपर्टी तरह समान के
जस्टिफाए आंसर। तो देखा तार स्ट्रक्चर देखा फास्ट पी सेल फायर स्ट्रक्चर के अनुसार क्लोरीन सेटा हूँ पी सेल फाइव स्ट्रक्चर। तो देखा ये बोन गुड़ाक एते लंबा नुहंती बट ये जो एक्जेल एगुड़ा सब इक्विटोरियल रीजन गुड़ाक इक्विटोरियल एक्जेल गुड़ाक। तो एक्जेल गुड़ाक प्रायत प्रायत ये मैक्सिमम 240 नैनोमीटर को ये 202 नैनोमीटर तो ये अच्छी। तो एक्जेल पोजिशन जो क्लोरीन फॉस्फोरस क्लोरीन बॉन्ड अच्छे ये बॉन्ड गुड़ाक तो युवा टी लंबा अच्छे कहीं इलोंगेटेड ड्यू टू द इट एक्जिबिट मोर रिपल्सन देन द एक्जियल क्लोरीन आटम्स सो द फॉस्फोरस क्लोरीन बॉन्ड व्हिच आर प्रेजेंट इन एक्जियल पोजिशन मीन्स दिस पोजिशन पोजेस मोर अमाउंट्स ऑफ रिपल्सन सो दिस आर मोर लार्जर बा लंगर देन इक्विटोरियल फॉस्फोरस क्लोरीन बॉन्ड। सो थ्री क्लोरीन फॉस्फोरस क्लोरीन बॉन्ड आर सेम और जो टू दीज आर इक्विटोरियल पोजिशंस दीज आर एक्जियल पोजिशंस एक्जियल्स टू फॉस्फोरस क्लोरीन बॉन्ड आर सेम ए दीटा सेम रहा बट दीज आर नॉट सेम एक्जियल आउ इक्विटोरियल एक्जियल एंड इक्विटोरियल जो गुड़ा अच्छी फॉस्फोरस क्लोरीन बॉन्ड से गुड़ा सामान नुह। पी सेल फाइव हैज ए ट्राइगोनल बाइपिरामिडल स्ट्रक्चर द थ्री इक्विटोरियल पी सेल फाइव बॉन्ड्स आर इक्विवेलेंट व्हाइल द टू एक्जियल बॉन्ड्स आर डिफरेंट एंड लॉन्गर देन द इक्विटोरियल बॉन्ड्स एक्जियल बॉन्ड गुड़ाक इक्विटोरियल बॉन्ड्स लार्जर अच्छा।